हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खांसी का बहुत ही बेहतरीन नुस्खा। आपको अगर खांसी बहुत हो रही है और आपको बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो आपको क्या करना है, ये अदरक का पीस लेना है छोटा सा। इसको गैस पे रख देना है 10 मिनट के लिए सिम करके और इसे अच्छे से भून लेना है। भूनने के बाद कुछ इस तरह से हो जाएगा दोस्तों। ये गर्म होता है, फिर ठंडा होने के बाद आप इसे अच्छे से धो लीजिए और धोने के बाद आप इसे अच्छे से धोकर छील कर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। और आपको हल्दी लेनी है साथ में। ये जो छोटे छोटे टुकड़े काटे हैं ना भुने हुए अदरक के, तो उसको आपको एक पीस ऐसे लेना है और ऐसे साइड पर रखकर उसे ऐसे हल्दी में लगा लेना है, अच्छे से हल्दी में लगाकर। और ऐसे ऐसे छोटे छोटे पीसों को अदरक के साथ लगाकर इसको चूसना है। दिन में 3-4 बार चूसेंगे, आपको पहली बार में ही बहुत अच्छे से फ़र्क नज़र आएगा। आप ज़रूर ज़रूर अच्छे से ट्राई करके देखना और अदरक को भून लेना अच्छे से। ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, आपकी खांसी जल्दी से जल्दी चली जाएगी। आप ट्राई करके ज़रूर देखना। आपको ये नुस्खा अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।